नाइट्रोजन नाइट्रोजन नाइट्रोजन। हे फ्रेंड्स, कैसे हैं? क्या आपको पता है कि एयर कंडीशनिंग में प्रेशर टेस्टिंग के लिए और एरोप्लेन के टायर के अंदर नाइट्रोजन क्यों यूज करते हैं? चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात, जो नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं और जो लीकेज का डर होता है वो मतलब रेयरली होता है, मतलब वो जीरो के बराबर होता है। अब दूसरा, नाइट्रोजन नॉन फ्लेमेबल गैस है, ये हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, और ऑक्सीजन फ्लेमेबल, हम लोग ये भी जानते हैं। अब फॉर एग्जांपल, जैसे एयर कंडीशनिंग में कुछ खराबी आ गई जिसकी वजह से ऑक्सीजन, मान लीजिए हम लोग ने नाइट्रोजन के बजाय ऑक्सीजन उसके अंदर डाल रखा है, ऑक्सीजन प्लस ऑयल प्लस टेम्परेचर इक्वल टू बहुत बड़ा धमाका हो सकता है, जिसकी वजह से आपने सुना होगा समझ के अंदर कि बहुत सारे डेथ्स हुई है एसी के वजह से। ठीक है। अब सबसे बड़ी बात कि जब हम लोग नाइट्रोजन यूज करते हैं एरोप्लेन के टायर में, तो एक बात ये होती है कि वो टेम्परेचर के हिसाब से अपना प्रेशर वगैरह नहीं बदलता है अकॉर्डिंग टू ऑक्सीजन। तो अगर आपको और भी पता है या आपको ये बात पहले से पता है तो कमेंट में बताइए। थैंक यू गाइस।